ਜੋ ਕੁਝ ਪੰਜਾਬ ਵਾਲੇ ਲੈ ਸਕਦੇ ਆ ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਲੀ ਸਰਕਾਰ ਪਿਛਲੇ 10 ਸਾਲ ਵੀ ਅੱਗੇ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਮੋਦੀ ਜੀ ਦੀ ਆਉਣੀ ਆ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹ ਬ੍ਰਿਜ ਬਣ ਕੇ ਉਹ ਪੁਲ ਵਲ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਲਈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਲਈ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਇੰਡਸਟਰੀ ਲਈ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਉੱਥੇ ਲੋਡ ਇਸ ਗੈਪ ਨੂੰ ਪਰਣ ਲਈ ਇੱਕ ਬ੍ਰਿਜ ਬਣ ਕੇ ਕਰਾਂਗੇ ਹੁਣ ਮੈਂ ਹਿੰਦੀ ਚ ਬਹੁਤ ਹੀ जहां शुक्र हूं हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का मेरे बहुत ही गहरे निजी संबंध पिछले दस साल से श्री अमित शाह जी हमारे साथ के प्रदेश के प्रधान जे पी नड्डा साहब हमारे बहुत ही सत्कारयोग जिन्होंने अभी ज्वाइन कराया विनोद तावडे जी संजय जी और खासतौर ओम पाठक जी मैं एक ही बात कहूंगा मैं भी एक शहीद परिवार से सरदार बेहंत सिंह जी मुख्यमंत्री थे पंजाब में बहुत अंधेरे का समय भी देखा है पंजाब में और कैसे पंजाब को ठीक किया वो भी देखा है तो आज मैं ये बड़े विश्वास से कह सकता हूं जो मैंने पिछले दस साल से चाहे प्रधानमंत्री मोदी जी हों अमित शाह जी हों बहुत ज्यादा पंजाब के लिए उनका प्यार है और बहुत कुछ करना चाह रहे हैं। और करना चाहते थे लेकिन बाकी स्टेट आज कहां की कहां चली गई एक गैप पंजाब में जो एक पुल का ब्रिज का काम करने की जरूरत है किसानों को साथ लाने की वहां के मजदूरों को साथ लाने की वहां के दुकानदार इंडस्ट्रीज को साथ लाने की वो काम क्योंकि सरकार दस साल रही आगे भी लोगों ने फैसला जो किया है वो सरकार मोदी जी की बननी है तो हम क्यों पीछे रहे हमारी पंजाब क्यों पीछे रहे तो इसे देखते हुए बहुत चाहे हमारे कैप्टन अमरिंदर सिंह हो सुनील जाखड़ जी हो बहुत अच्छा पंजाब में चाहे बीजेपी मैं जानता हूं सारे पुराने लीडरशिप को जिन्होंने टेररिज्म टाइम काम किया था मेरे दादाजी के साथ चाहे मदन मोहन मित्तल जी हो चाहे हमारे लक्ष्मीकांत चावला जी आज हो बहुत मजबूती से उन लोगों ने उस टाइम काम किया था सारी बीजेपी आर एस एस ने मिलकर पंजाब को शांत किया था तो उसी तरीके से हम चाहते हैं वही भाईचारा वही प्यार वही आपसी प्यार जैसे देश में पंजाब में वो बने को कोई ऐसी बात नहीं है कोई किसानों से जग, किसी और से कोई प्यार नहीं है ये मैं पार्लियामेंट में देखता रहा हूं लेकिन एक टाइम था अकाली दल ने ये बिल के ऐसा बिल लेके आए और सपोर्ट कर दिया जिससे ये गमरा कर और अब उससे पीछे हट गए पीछे अकाली दल है तो हम अच्छी तरह हर पंजाब के वर्ग को दिल्ली से मोदी जी से और बीजेपी से जोड़ेंगे इन्हीं शब्दों से मैं आपका बहुत बहुत आभार प्रकट करता हूं खासतौर पर फिर एक बार हमारे विनोद तावड़े जी का और सारी टीम का और मीडिया का मैं बहुत ही बहुत आभार प्रकट करता हूं थैंक यू बहुत बहुत धन्यवाद